एक दिन ब्लेज, जो एक बहुत ही खूबसूरत और ताकतवर घोड़ा है, जंगल में दौड़ रहा होता है जब वह अचानक गिर जाता है और जख्मी हो जाता है। मैक्स जंगल में खेल रहा था जब उसने कुछ अजीब देखा। एक घोड़ा घायल था। मैक्स ने बिना समय गंवाए मदद ढूंढने का फैसला किया। मैक्स एक समझदार उल्लू के पास गया जो जंगल का हीलर था। उल्लू ने ब्लेज पर जादू किया और उसका घाव धीरे धीरे भरने लगा। कुछ ही देर में ब्लेज उठ गया। वो बिल्कुल ठीक लग रहा था। ब्लेज ने मैक्स का शुक्रिया अदा किया और दोनों अच्छे दोस्त बन गए।